नमस्कार तन्वी सूद, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। खूबसूरत मुस्कुराहट और मोतियों जैसे चमकते सफेद दांत आपकी सुंदरता और पर्सनालिटी में चार चांद लगा देते हैं। लेकिन क्या आप ब्रशिंग को सिर्फ एक डेली रूटीन का हिस्सा मानते हैं और जल्दबाजी में ब्रश कर लेते हैं, या फिर आप रात को सोते समय ब्रश करना भूल जाते हैं? अगर ऐसा है तो आपके लिए बुरी खबर है। दरअसल ठीक से ब्रश नहीं करने पर या आलस की वजह से वीकेंड पर ब्रश ना करने से आपको जानलेवा बीमारियां हो सकती हैं। हाल ही में हुई एक रिसर्च में बात सामने आई है कि खराब ओरल हेल्थ की वजह से लीवर कैंसर का खतरा 75% तक बढ़ सकता है। जी हाँ, ये जानकर आपको हैरानी जरूर होगी, लेकिन ये सच है। दरअसल यूके क्वींस यूनिवर्सिटी के रिसर्चर्स ने यूके के करीब 4,00,000 लोगों पर एक स्टडी की और इकट्ठे किए गए डाटा की जांच की गई। इस स्टडी में ओरल हेल्थ कंडीशन और पेट से जुड़ी कई तरह के कैंसर मिले, जिसमें लीवर कैंसर, रेक्टम कैंसर और पैनक्रियाटिक कैंसर के रिस्क के बीच क्या कनेक्शन है जानने की कोशिश की गई। वहीं स्टडी में पता चला कि मुंह से जुड़ी कॉमन समस्याएं जैसे मुंह के छाले, मसूड़ों से खून आना और ढीले दांत जैसी समस्याओं से कैंसर होने का रिस्क बढ़ जाता है। वैसे आपको बता दें कि रिसर्च करने के बाद पता चला है कि मुंह के खराब स्वास्थ्य की वजह से सिर्फ कैंसर ही नहीं बल्कि हार्ट डिजीजेस, स्ट्रोक और डायबिटीज जैसी बीमारियों का खतरा भी कई गुना बढ़ जाता है। इतना ही नहीं, इसके अलावा इस रिसर्च में खराब ओरल हेल्थ और लीवर कैंसर के बीच कैसा लिंक है इस बारे में कोई खास जानकारी नहीं मिल पाई है। लेकिन एक संभावित कारण मुंह और आंत में मौजूद माइक्रोब्स हो सकते हैं जो उस बीमारी को बढ़ाते हैं। वैसे लीवर हमारे शरीर के इंजन की तरह है जो शरीर से बैक्टीरिया और टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है। लेकिन जब लीवर खुद बीमार हो जाता है, जैसे हेपेटाइटिस, लीवर कैंसर या लीवर सिरोसिस जैसी समस्याओं की वजह से, तो लीवर का फंक्शन घट जाता है। वैसे डेंटिस्ट हमेशा ये सलाह देते हैं कि दिन में कम से कम 2 बार ब्रश जरूर करना चाहिए ताकि आपके दांत हमेशा स्वस्थ बने रहे। ऐसे करने से दांतों पर जमा होने वाली गंदगी हट जाती है। यही नहीं, दांतों को ठीक रखने के लिए सॉफ्ट ब्रश का इस्तेमाल करना चाहिए। वैसे अब हम तो आपसे यही कहेंगे कि आप अपने दांतों का ध्यान रखें और अपनी खूबसूरत मुस्कुराहट हमेशा बरकरार रखें।